क्या आप जानते हैं सैटर्न और जुपिटर दो ऐसे ग्रह हैं जहां हीरो की बारिश होती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि यहाँ के वातावरण में सबसे ज़्यादा कार्बन गैस मौजूद है। मौसम के बदलावों से जब इस कार्बन पर बिजली गिरती है तो यह ग्रेफाइट बन जाता है, जिसके बाद वायुमंडलीय दबाव की वजह से यह हीरे में बदल जाता है, जिसके कारण यहाँ पर हीरो की बारिश होती है। कैसी लगी आपको सैटर्न और जुपिटर से जुड़ी हुई ये जानकारी? अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए थैंक्स।